अगर आपके भी नी में से क्रैकिंग की आवाज़ आ रही है तो एक वार्म अप ड्रिल बता रहा हूँ, वो आपको अपने स्क्वाट से पहले करनी है या दिन में 2 से 3 बार कर सकते हो। जैसे जैसे मूवमेंट बढ़ेगी तो ये साउंड भी कम हो जाएगी। आप इस तरह से, ये वाला बैंड आता है अमेजोन पे इजीली मिल जाएगा। आपको इस तरह से स्लो आना है, होल्ड करना है, फिर से स्लो नीचे जाओगे, फिर होल्ड करोगे। और इस होल्ड के टाइम में मतलब ऊपर से नीचे जाते हो आपको अपना हिप एक्सटर्नली रोटेट करके रखना है, बैंड के साथ अंदर नहीं आएगा। बाहर की साइड रखोगे, फिर से नीचे आओगे स्लो, और जहाँ पे अबाउट 90 डिग्री होगा वहाँ पे होल्ड करना है 10 सेकंड का। फिर से वापस नीचे जाओगे, फिर से 10 सेकंड का होल्ड, फिर से मतलब 90 डिग्री से नीचे जाते जाते हर स्टेप पे आपको 10 सेकंड का होल्ड करना है। फिर ऊपर आते वक्त फिर से 90 डिग्री आओगे और ये हिप के एक्सटर्नल रोटेशन पे काम करना है दोनों साइड से। फिर आप ये धीरे करते हुए ऊपर आ जाओगे पूरा। इसके आप 2 से 3 सेट करना है। जैसे जैसे थोड़ी सी मूवमेंट बढ़ेगी, क्वाड की स्ट्रेंथनिंग होगी,